सरकार मणिपुर हिंसा को लेकर दोनों सदनों के गतिरोध दूर करने के प्रयास में है। सूत्रों के अनुसार इसे लेकर सरकार एक खास प्लान भी कर रही है। वहीं सूत्रों के अनुसार विपक्षी गठबंधन इंडिया मणिपुर हिंसा को लेकर सरकार के खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाने की तैयारी में है। सभापति जगदीश धनखड़ ने मणिपुर में चल रही हिंसा पर चर्चा के लिए नियम 247 के तहत 50 सदनों में नोटिस स्वीकार करते हुए तुरंत बाद राज्यसभा को 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया है। लोकसभा में हंगामा जारी रहा। बाद में लोकसभा को भी दोपहर 2 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया है।